Did he? बीमारी की अवस्था में भी बहुत भजन करती है, नित्य प्रति गोवर्धन की परिक्रमा वहां दामोदर में वहां करती है। हम लोगों को ऐसा ही नहीं की आवश्यकता है, और बाकी हमने संबंध में बताया आलोक सनातन गोजी मत। कल हम लोग रूप गोस्वामी जी का तिरुभाव उत्सव मनाएंगे 6:30 बजे के करीब में राधा दामोदर मंदिर में जाएंगे। रूप गोस्वामी जी भजन स्थली और उनकी समाधि स्थली में पुष्पांजलि प्रदान करेंगे, और शाम को हरी कथा होगी। बड़े बड़े विद्वान लोग आएंगे और गरुड़ गोस्वामी के चरणों में उनके वैशिष्ट बदलाते हुए पुष्पांजलि जाए। आप सभी लोग बड़े सौभाग्यवान हैं कि इस वृंदावन भूमि में और इस झूलन में आप लोग पधारे हैं। अपना जीवन ऐसा बनाइए कि राधा कृष्ण के बिना में हम लोगों का प्रवेश हो, और आभार दास से प्राप्ति गौर प्रमाण। প্রফুল্লিত হবে নিশিদিনে
आरे त्वया दर्शनाय हि गर ले जार ल देहि दर्शनाय हि गर ले जार ल देहि त्वया दर्शनाय हि गर ले जार ल देहि त्वया दर्शनाय हि गर ले जार ल देहि चिर दिन तापित जीवन दिन तापित जीवन चिर दिन तापित जीवन दिन तापित जीवन गोहा प्रभु कर दया देह मोरे पद छाया प्रभु कर दया देह मोरे पद छाया शिरूप कर दया देह मोरे पद छाया रूप कर दया देह मोरे पद छाया नरोत्तम लैल शरणा नरोत्तम लैल शरणा नरोत्तम लैल शरणा नरोत्तम लैल शरणा हो हा हा प्रभु कर दया देह मोरे पद छाया प्रभु कर दया देह मोरे पद छाया हमार शिरूप कर दया देह मोरे पद छाया शिरूप कर दया देह मोरे पद छाया नरोत्तम लैल शरणा नरोत्तम लैल शरणा नरोत्तम लैल शरणा नरोत्तम लैल शरणा जय रूप गोस्वामी प्रभु रूप गोस्वामी श्री रूप गोस्वामी प्रभु रूप गोस्वामी रूप गोस्वामी जय रूप गोस्वामी श्री रूप गोस्वामी जय रूप गोस्वामी दया कर मरे दया कर प्रभु दया कर दया कर मरे दया कर प्रभु दया कर प्रभु हे प्रभु हे प्रभु हे प्रभु हे प्रभु He has come to this world to try to taste the mood of Radharani. Therefore, if he really wants to know the mood of Radharani, he has to understand from those who are most intimate to Sri Radhika. Who is most intimate? That is Sri Rupa Manjari. Therefore, Sri Rupa Goswami helped Chaitanya Mahaprabhu to understand his moods, the moods of Radhika, and also externally. In this world, Sri Rupa Goswami is responsible for manifesting the means to attain the service of Srimati Radhika. Sri Rupa Goswami's life is very wonderful. From the beginning, he was engaged in the service of the Muslim minister. But he left everything by the mercy of Sachinandan Gaudahari, and on the order of Gaudahari, he came here to see Vrindavan Dham. That time Vrindavan was completely covered. Even when Chaitanya Mahaprabhu came here, nobody knew where was Radhakund or where was Shyamkund. But Sri Rupa Goswami was given four instructions. The Goswamis were given four instructions by Chaitanya Mahaprabhu. Lupta Tirtha Uda, to manifest the hidden, the lost pastime places of Sri Radha and Krishna. Sri Vigraha Prakash, to manifest the hidden deities of Vrindavan. Sri Rupa Goswami again manifested Sri Radha Govinda. Also, Rasa Granth Pranaya. Sri Rupa Goswami collected more than 100,000 verses describing the pastimes of Sri Radha and Krishna. And last, Vaishnav Sadachar. By his own immaculate behavior, he established the proper conduct for a sadhak in this world. Sri Rupa Goswami performed his bhajan here. And Sri Guru Maharaj explains, it's all the Goswamis, all the sadhus from Vrindavan would come to this place to hear the Srimad Bhagavatam from Raghunath Bhat Goswami, but also to take the association of Sri Rupa Goswami. One time when Sri Rupa Goswami was sitting here, then all the Vaishnavas on hearing Hari Katha were immersed in different moods. Some had some astasatvika of vikar, some had this, some had that. But one Vaishnava was looking, I heard that Sri Rupa Goswami was the highest, but there is not, I can see no transformation on him. That time one leaf fell from the tree and fell on Rupa Goswami's body, and that leaf became burned to ashes. Sri Rupa Goswami Pad describes, if we have a very shallow pond and a goldfish jumps in that pond, the pond becomes disturbed. But in the Antarctic Ocean, if a big whale jumps up and down, the ocean is not disturbed at all.
Therefore, in the heart of someone, in the heart of someone who has oceanic qualities like Rupa Goswami, even very, very huge upswellings of ecstatic emotion could see no external transformation in him. Therefore, for the next, we remember here, Sri Rupa Goswami's disappearance. Guru Maharaj says, on the disappearance day of Vaishnava, then how much we weep, that much we feel that that Vaishnava has given something to us. Therefore, you can imagine how much unfortunate we are, even coming to such a place where we're not feeling separation from the feet, from the lotus feet of the Vaishnavas. Kirupa seva pabe mui duracha si Vaishnava rati nahoi beoma. How much I am fortunate, Narottam Das Thakur says, that my heart has no attraction for the Vaishnavas. So tonight, tonight and the next three nights, we'll hear from all the Vaishnavas the glory of Sri Rupa Goswami Pad. Sri Rupa Goswami Pad ki Tatiro Bhaktiti Mahamahatsav ki jai Go Premanandi. आज श्री रूप गोस्वामी के तिरह महामहोत्सव को उपलक्ष करके जहाँ पर उपस्थित हुए हैं यह स्थान वो उनका भजन कुटीर है और वो इनका समाधि मंदिर है। महाराज कहा करते थे हम लोग को कहाँ पर बैठे हैं, हम उनको भजन कुटीर को पास में नहीं बैठे, पहले हम उनको समाधि मंदिर पर बैठे हैं। क्योंकि जो रस दो है, एक संभोग है और एक विप्रलंब है। कहते संभोग रस से जो विप्रलंब रस है वो ज्यादा लाभदायी है, इसलिए विप्रलंब का मतलब है विशेष पूर्वक प्रकृष्ट पूर्वक लाभ मिलली, जो विशेष पूर्वक और ठीक ठीक रूप में भगवान को साथ में मिलन कराए। इसलिए हम लोग उनको समाधि मंदिर में ही बैठे हैं। इसलिए जो समाधि का तात्पर्य है, क्योंकि जो विरह है ये विरह अवस्था में ही भागवत में जितने गीत है, गोपी गीत, प्रणय गीत, जुगल गीत और जितने गीत आप देखोगे, वेणु गीत, सबके सब वो विरह अवस्था में ही ये ब्रज गोपियों ने सारे गीत गाए, और यही विरह ही भजन का मूल है। इसलिए हम उनको समाधि को पास में इसलिए बैठे, समाधि का मतलब क्या है, साधारण महाराज कहते थे कोई व्यक्ति जब शरीर छोड़ता है, हमारे समुष्टि में विशिष्ट विद्वान के रूप में राजी हुए श्री मूर्ति महाराज वैश्वानर शिरोमणि विशिष्ट अतिथि रूप में एक बात को मैं कहने के लिए अपने को रोक नहीं पा रहा। आप लोगों के सामने मैं वर्णन करूं आप लोग हालात आप लोग ऐसे सौभाग्यशाली हैं कि एक नहीं दो नहीं तीन तीन स्त्रियों के आप लोग दर्शन कर रहे हैं। हमारे महाराष्ट्री चेतन कृष्णा जी जिनके गुरु आश्रय कमान अतुल कृष्ण जी गोस्वामी, आपकी चिरंजी आचार्य श्रीमूर्ति श्री गोस्वामी और आपकी चिरंजी मेरे दर्शन में आचार्य सुग्रीव, इसलिए एक मंच पर आपको तीनों स्त्रियों की एक साथ लेकर दर्शन करें। आज की हमारी इस युद्ध संगोष्ठी के संयोजन महाभारत की पर विद्वान है, कौन है वो Thank you.
चरणों में हम यही बार बार प्रार्थना करते हैं कि जो भी आज संगोष्ठी में यहाँ करवा रहे हैं उनका सुमधुर वाणी से मधुरामृत मंगलाचरण का रसा स्वादन किया, इसी कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए अपने मंच इस मंच पर आसीन प्रथम वक्ता के रूप में, जैसा कि आचार्य प्राण गोपाल जी ने कहा कि तीन पीढ़ी यहां इस मंच पर विराजमान है, उसी श्रृंखला में मैं श्री रूचि कृष्ण जी के चिरंजीव एवं श्री चैतन्य कृष्णा जी कृष्णा सरतीर्थ जी के बहुत चिरंजीव पुंडरीक गोस्वामी जो कि हमारे मध्य यहां मंच पर आसीन है Hello.
Thank you.
हमें जीवन बचाए। गुरवे गौरचंद राधिकाय तदालय कृष्णाय कृष्णमत्ताय तत्ताय पांडुरा सुमंडलम गंडपाली चांडवस्तादिगच्छकुंडलम कुलकुंडलीकरिकसन्नतमालमण्डलम चंद्रबाहु चंद्रमस्तनौमि कंसकंदनम श्री सनातन चित्तवाटस्य केलिनीरमराले मातृसमृद्धिरत्र तिष्ठतु सर्वदा तव वाणे। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। मैं सर्वप्रथम मध्य गुरुपाद पद्म निम्नलाकृष्ण विष्णुपाद अश्वत श्री भक्ति जीवन जनार्दन गोस्वामी महाराज के चरणों में अनंत कोटि जन्म प्रणाम करते हुए उनकी ऐसी कृपा की प्रार्थना करते तदुपरांत मध्य शिक्षा के उपाय पर ओम विष्णुपाद अष्टोत्तर सत्य भक्ति वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज के चरणों में अनंत कोटि जन्म प्रणाम करते हुए उनकी ऐसी कृपा की प्रार्थना करते कुछ पाशा बापति महोदय अशोक लाल भट्टी महाराज के चरणों में एवं अन्य समस्त वैष्णवों के चरणों में यथा योग जन्म प्रणाम करते आज सबों के हृदय की कृपा की प्रार्थना। श्री राम महाराज जी के आदेश से कुछ रूपस्वामी जी के वैशिष्ट अवतार के संबंध में प्रकाश डालने की चेष्टा करूंगा। वैसे तो अभी आपको सत्युग महाराज जी से जुड़े विषय जाना प्रकार के व्याख्याओं का श्रवण किए क्योंकि रूपस्वामी जी का अनंत वैशिष्टों में जो वैशिष्ट जो है हम लोगों के पास में जो अच्छी चीज रखे जो महाप्रभु के कृपा से हृदय जस प्रेम नया प्रवृत्ति वो बराक वो अभी इतने बड़े होने के बाद भी अपनी दैन्यता को दिखलाए क्योंकि दैन्यता ही प्रेम का आधार है। जहां दैन्य है वहां प्रेम का भी ऊपर यदि प्रेम लता है तो दैन्य उसके लिए कल्प भी इसलिए अपने को दैन्य समझ के करते उनकी प्रेरणा से विशेष करके उन्होंने जिस विशुद्ध भक्ति के इस जगत में दान दिए इस जगत के लिए स्थापित करके गए जैसे कविराज गोस्वामी जी बोले केवला महापुरुष जी को शिक्षा बोले लोग गोस्वामी जी कहते केवला शुद्ध प्रेम ऐश्वर्य नहीं जाने ऐश्वर्य देखी उसे मिल संबंध करी मान ब्रजवासियों का जो प्रेम है भगवान की भगवत्ता को नहीं देखता भगवत्ता से उनका प्रेम नहीं टिका बाकी जो ब्रज के बाहर में जितने प्रकार भगवान के भगवत्ता को देखकर के प्रेम और जहां पर भगवत्ता आ गया तो उनका जो संबंध है नीचे दब जाता प्रेम संकुचित हो जाते चाहे वह अर्जुन हो सचेती मतलब प्रसंग भूल गए उनके साथ खाना पीना उठना बैठना चाहे वह देवती वसुदेव जी हो कीर्त संबंध हो पालो तब बजा तो न संगीत हो कृष्ण बलदेव से विद्याय कृष्ण अथवा मिली देवी ही केवल हो कहने कृष्ण के प्रेम से लेकिन वो भी अपात रंभा ही तो कृष्ण बोले कि तुमने मुझसे प्रीति करके तो बहुत भूल गए क्योंकि निष्किंचना ननु मैं जल निष्किंचन हो भगवान मैं निष्किंचन और मेरे को भजने वाले भी निष्किंचन इत्यादि जहाँ पर भगवान कृष्ण थोड़ा भी अपने भगवत्ता स्वर्ग को दिखता है तो वहीं पर हो अपने संबंध को लेकिन ब्रजवासियों के प्रेम के प्रकाश को समय जाते हैं कि यहाँ पर चाहे स्वर्ग कितने भी प्रकाश हो लेकिन उनका संबंध उस ऐश्वर्य के द्वारा कभी आच्छादित नहीं है चाहे भले भगवान है लेकिन भगवान को उस तरह से नहीं देखते जैसे अन्य लोग देखते एक कृष्ण ब्रजवासियों के लोग ऐसे जैसे किसी का पुत्र राजा हो और यदि पुत्र राजा राजगढ़ पर बैठा है तब उसके लिए पिता को संकोच नहीं होता कि पुत्र को मैं पुत्र करूँ क्योंकि राजा है लेकिन होना तो क्या मेरा बेटा है। इसी तरह ब्रज का जो भगवान जबकि भगवान है वेदांत का प्रतिपादन तो वैसा है कि
किंतु यहाँ पर ब्रजवासियों में अपना मित्र अपना सखा अपना परिकर अपना है और अपना इसलिए लेकिन का जो विशुद्ध प्रेम है वो ऐसे औषधि के समान है। ललित माधव विनय माधव से बदलाते विद्या सिद्धि ब्रज विनयकाम सत धर्म समाधि ब्रह्मानंद को गर्व भी चमत्कार जागत प्रेमना मधुर को बसी कार सिद्ध औषधि नाम गंधो पक्ष अंतकरण सर्वी पंथा स्थान न जागत प्रजा। ये जो ब्रज के जो विशुद्ध प्रेम है ये प्रेम की जो प्रकाश का जो स्वस्थ में दशा जावरा से बिल्कुल तो दूर की बात है रूप बात को करके उसका एक गंध भी अगर हृदय में आ जाए केवल गंध प्रवेश मात्र से ही रिद्धा सिद्धि ब्रज विजयता इसलिए रिद्धि सिद्धि है करोड़ों प्रकार के गुंतियां कहां पर दूरीभूत हो जाए चाहे भले कोई ब्रह्मानंद को चमत्कार करके माने लेकिन इस प्रेम के आगे विशेष करके जो रूप गोस्वामी स्वभाव को जो भक्ति श्रीयत को दे रहे हैं उसके आगे जितने भी प्रेम है जितने भी प्रकाशता है सब कुछ हो जाते हैं चाहे वो वृद्धि हो चाहे सिद्धि हो चाहे ब्रह्मानंद गरुड़ चमत्कार चाहे किसी जोग की समाधि की चरम प्रकाशता के आनंद वो भी जहां पर कुछ हो जाए क्योंकि जिस सेवा में ये लोग इस निकुंज मंदिर में विराज रहे हैं वहां पर तो दूर स्निग्ध परंपरा विजेता दूर स्निग्ध मंडली द्वितीय संत कौन पहुंचेंगे कोई बड़े बड़े चौकियों के भी ध्यान का कम नहीं है क्योंकि जल पात पाऊं तो बहुत जन्म कृष्ण तो दीर्थात्मक जोगी भी बाकी जाना और बाहरी लोगों को भी किसी भी पहुंच के बाहर के और जो भी लोग कदाचित पहुंच भी जाए उनके चरणों के ध्यान तक काला पाना कैसे तो ध्यान करते नहीं क्योंकि उनके लिए तो केवल संता कारण परमात्मा ही है और कदाचित किसी कृपा वश आ भी जाए तो उनके दर्शन ध्यान करते भी उस माधुर्य को बनी जाए। ये गोसाईपाल जी बोलते हैं कि जो भी लोग जैसे ध्यान में उस कृष्ण के चरण कमलों को कभी उतार लेते हैं लेकिन कमल जब हृदय में उतर भी जाए तो कमल का ध्यान हो सकता है लेकिन कमल का जो माधुर्य और सुगंध है और जो शीतलता है जो कोमलता है वो हृदय में कैसे आए बोलते जो शासक उसको पकड़ा जाए छुआ जाए अपने चरणों से अपने हाथों से उसको यदि सेवा की जाए तब उसका माधुर्य और तिरुपानु गुरु वर्गों की वैशिष्ट है कि राणा माधव उन चरणों के माधुर्य को इस प्रकार को प्राप्त करने से उन्होंने हम लोगों के थोड़ा प्रलोभन दिया कि ऐसे प्रेम में भी सेवा का थोड़ा गंध भी अगर हृदय में आ गया तो समझ लो कि जितने भी प्रकार के जो चमत्कार है और जितने प्रकार के भक्ति की प्रकाश का विशेषता है वो सब के सब तभी तक व्यक्ति को अपनी ओर खींचता है जब तक इसका एक गंध हो जाए और अगर ये आ गए तो कहते बोलो स्थान विधायक भगवत और कृष्णा न्या कृष्णा चार चक्रवात निजय अचम न माना हूँ कर्णानंदी कल ध्वनि बहादुर जीवा रटी कांगनो भूर्ण तुंग रसावली सब कथा विरुक्त कर्णो रूप गोस्वामी जी ने सेवा है उस सेवा का एक कथा को जगत को जो दान दिए और जो जैसा उसका प्रवाह है वेग है उस वेग को कोई भी विश्व में रोक नहीं सकता है जैसे नदी को वेग को रोकना बहुत मुश्किल है सावन और भादो की महीना में जब गंगा और जमुना के प्रवाह चलते हैं तो कौन उसको रोकेगा बड़े बड़े पर्वत या बड़े बड़े वृक्ष जो भी सामने आ जाए पराभूत हो जाते हैं लेकिन ऐसे वेग को कभी कभी महादेव की गंगा दलित ब्रह्मा जी के कमंडल से दोनों उसको अपने मस्तक पर रोक दिए और उन्होंने दिखाया कि चाहे गंगा जी कितना भी प्रवाह हो लेकिन मैं उसको रोक सकता और उन्होंने विष को भी पार करके दिखाया कि विष चाहे कितना भी प्रवाह हो मैं पी सकता हूँ लेकिन यहाँ पर प्रश्न होता है कि महादेव उसको तो पी गए लेकिन कैसे प्रेम रूपी प्रबल प्रवाह को वेग को रोक सकते हैं अथवा इस प्रेम रूपी विष को थोड़ा पी करके क्या वजन कर सकते हैं अगर इस विष या वेग उनके सामने आ जाए तो भी अपने डमरू फाइट करके उसको दिगंबर होकर दौड़ सकते उनको भी अपना होश नहीं रहता किस वेग को महाप्रभु जी जब नहीं रोक पाए राजा रानी किस वेग के द्वारा प्राप्त हो जाते हैं प्रति मन माँ अम्बा दवा चिरम अम्बू राजा गरीब दिन का प्रचार किया
विरोधक जी के प्रसंग में आ रहा है कि कृष्ण मैं क्या कहूं, तुम्हारी सीना से देखने से प्रेम रूपी भयंकर से आपने ब्रजवासियों में क्या स्थिति बना दिया। इसे करके राजा जी के मुंह से जेब निकलने झाक खिला के प्रतिपदन दोनों भुजाओं को उठा करके जीतती आई दिन के आशा से मंत्रालाथ कदावरों के चित्ती है। इस प्रकार के जो प्रेम का वेग कौन उसको सहन कर सकता है। रूप गोस्वामी पाद जी थोड़ा से जगत के लिए थोड़ा महाप्रभु जी की इच्छा थी, वो भी चाहते थे कि तुम वर्णन करो थोड़ा मुझे भी आस्वादन करा अन्यथा मेरा भी जीवन व्यर्थ हो जाएगा, क्योंकि इसलिए मैं आया हूँ राधा या प्रणय मैं वहां की दृश्य। रूप गोस्वामी जी बोले कैसे बताऊं, इसका थोड़ा सा वेग को ही अपने ऊपर लेके देखिए। और होता जिसमें महाप्रभु जी दिपुनवाद चित्र घूरना घूरना भाव में जाते, जैसे राधिका जी को जो अभी महाराज जी बोल रहे थे चित्र जल्द के जो दस भाव, तो उस समय उनके शरीर चमक की तरह हो जाता है, सारे शरीर के नशे हिल जाती, दांत गिरते, कभी विशाल हो जाते, कभी उसके अंग प्रत्यंग बिखर जाते, उस भाव को उस प्रेम उस वेग को नहीं संभाल पाते और बहुत व्यथित हो जाते। राधिका जी तो फिर भी राधा रानी के अंगों में इस प्रकार के विकार देखने को नहीं मिलता जैसा कि महाप्रभु जी को प्राप्त होता। राधा रानी सहन करती है और कृष्ण से कह रही देखो ये जो प्रेम है इसकी तो मैं ही समझ सकती हूँ, तुम क्या समझोगे, अगर तुम समझोगे तो राधा जी बन जाते थे। चंडीदास विद्यापति जी का भाव है बंदूकी आडवाणी को तोड़े अल्प वयस से प्रीति कर लिया राही के नदी में घरे कामन सागर है कामन कर या साधु को मने है साधा मरिया है वो नंदन है नंदन तुम्हार खड़ी हो रहा है। राधा चंद्र कृष्ण है ये जमुना जावो बजाओ मधुर मालती तखन तुम्हें जावे जल भारी से चमकता है ये सरल मोकरे वाला तखन है पूजे में केवल आचे प्रीति के द्वारा से ये प्रेम की प्रकाशता क्या है इस कृष्ण रूप से नहीं समझ सकते। इसीलिए वो महाप्रभु जी का रूप लेकर के राधा भाव तुति सुवलित नौमी कृष्ण स्वरूप राधा रानी जी के भाव और तुति को लेकर के, क्योंकि बिना उनके भाव से उनका उस विषय वस्तु का स्वादन नहीं हो सकता। और महाप्रभु जी के रूप में आए लेकिन उस भाव का स्वादन करते करते इतनी वेदना हुई इतनी विकलता हुई ज्यादा समय नहीं 40 वर्ष में ही लीला को तो कौन यहां समझे कौन संभाले चलो तो विप्रलम का प्रकाशता कैसे तेज से रूप को संपादी करने की जगत के जितने भी चमत्कार है जितने भी ऐश्वर्य है वो सब के सब पराभूत हो जाता है यदि कृष्ण को नस्कार करने वाले मसीहूर करने वाले प्रेम का ही गंध है यदि नासिका भाग के आविर्भाग में प्रवेश हो जाए। जब भी कृष्ण वसीभूत होते लेकिन सब प्रेम के द्वारा केवल ब्रज के प्रेम के जो ब्रज का प्रेम है तो सिद्ध औषधि के समान इस प्रेम को कोई साधना के द्वारा नहीं पा सकता स्वतः सिद्ध है केवल गुरु वैष्णव की कृपा हो जाए जिनके हृदय में ये चीज है वो यदि हमारे हृदय में दे दे तभी सिद्ध उपलब्धि हो सकती है। कोई ये सोचे कि ब्रज भक्ति को प्रेम को साधन करके सिद्ध करने हैं साधन जितने स्वतः सिद्ध है जिनके हृदय में विराजता संगीत और हलादगी का साथ लोग गोस्वामी वही बोले विशेषात्म प्रेम सूचना को सामभाग ऐसे गुरु वैष्णव जी कृपा करके दे क्योंकि साधन की तो अवस्थता है लेकिन साधन ही अपने आप से समर्थ नहीं है साधन कुछ नहीं दे सकता। हाँ साधन के साथ यदि कृपा मिले तब जाके काम बढ़ सकता है इसलिए साधन भी इसी कौन से होना चाहिए गुरु वैष्णव की कृपा प्राप्त रूप गोस्वामी जी की कृपा हो इसलिए रूप गोस्वामी जी जितने भी अस्तव स्थिति है जितने भी उनके भाव है उनको आज के सीरा कीर्तन करें तो सारे भाव का एक स्फुलिंग एक चिन्हगारी हमारे हृदय में प्रविष्ट होके अंदर का जो अनर्थ अपराध उसको दहन करके
प्रेम को आगे बढ़ा सके। गुरु गोस्वामी जी के जितने काम का अनुसार क्या बोलूं क्या नहीं बोलूं, कुछ स्वस्थता भी है, लेकिन उन्होंने जैसे जैसे बंसी के ऊपर कृष्ण के रूप के ऊपर उनके चरणों के ऊपर शिखा के ऊपर जो एक एक कामों का श्रृंगार जगत में रखा है, चाहे वो पांच वर्ष हो चाहे मार्ग हो चाहे कालिदास हो भी बढ़ कभी हुए तो उपमा में प्रारंभ हुए तो सब प्रणाली किसी का अलंकार की विशेषता है किसी के छंद की, लेकिन रूप गोस्वामी जी का प्रेम साथ में सभी प्रकार का समय है और उनकी कोई प्राकृतिक कार्य नहीं, कवियों के साथ तो प्राकृतिकता में समाप्त हो जाता है, किसी प्राकृतिक सूत्रा या चरणारियों को उनके पास नहीं चले बड़े बड़े कवि तो क्या होगा, उनको सुनकर के जिनको क्या स्थिति होगी कहां तो गति होगी। और कहानी का कृष्ण के सौंदर्य धारक को वर्णन करे तमर घटा डगु जब विवर्तन धवला वर्तन नकर वृतांचन तरल विरोचन सुख कथम जन दगु जब विवर्तन जय जय डर घटा है जिन्होंने घटा है अर्थात वेद को पराभूत करने के लिए जिन्होंने गिरिराज को उठा लिया, खंडन कृष्ण का आत्मा को देखने वाले खंडन पंछी को कौन देखे कर देगा, धनु विवर्धन धवला वर्धन जो नंद बाबा के नौ लाख गायों को जो वृद्धि कर रहे हैं, नंद सुखास्पद पंकज समपद फणि मुनि मोदी कर जिनके पंकज कमर से भी अधिक कोमल है और जो फणि अर्थात कालिया के सिर पर तांडव गति मुंडन पर नाचत गिरधारी पम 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 पग पट कर फन पद पर खनन पर बिंदी गर्द नाग रघुहारी विविध विविध विद्याधर दम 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 देव सकल गम गम मुनि गंधर्व नाचत देवधारी सती सती सन काली ननक नारद मुनि मम महादेव पम पम मणिहारी सुरदास प्रभु की वाणी किम किम किदम न जानी धन धन चरण परत निर्भय ऐसे फणी मुद्दी मोदी तक जिनके चरण कालिया के द्वारा भी स्तुत हो रहा है, साधारण जगत के जीवों की बात कर काली के जिनके चरणों पर स्तुति कर रहा है भगवान का सर्वज्ञ जगदीश्वरा अनुग्रह निग्रह वा मन से दर्द नहीं, तो ऐसे उनके एक से काव्य यदि महाराज जी गौर आदेश अन्यथा जैसा भी बोले तो चुनाव भी यहाँ वक्त है कथखंड गंड त्रिखंड ब्रज प्रतिखंड स्फुरन सपिंड स्मृत वृत गंड इत्यादि को सुनते ही रहते हैं, तनुवाक्य सदा लोक गलोदार बिलाव कर कमला दया धूता नूकर दंडता वीर बाल कर रसा वाहा हाथ सार सदनाथ साला रसा बला रामा मार राम हाथ मार समर ससार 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 सार सारसा ससार सार सार ससार ससार सार इनके काव्यों के भी गुण किसी पर कवि पूर्ण आदि जैसे कभी बड़े बड़े कवि हुए चाहे जितने भी कई कवि पूर्ण के कालिक ऐसे प्रकाश है अलंकार कौशल आदि है, लेकिन ये भी रूप गोस्वामी जी की कृपा का ही समझ है, इस कवियों में अगर कुछ कविता की शक्ति है तो रूप गोस्वामी जी की कृपा, अन्यथा ऐसा कवि कहाँ से हो सकता है, बल्ले पल्ली पड़ी सनबी मन पिता भल्ली इस तरह के शब्दों का एक साथ समाज योजना और ऐसे वैसे नहीं शब्द के माधुर्य भी है और कठोरता भी एक साथ बंदा था कि कठोरानी और गुणगुणानी के स्वाद है, कलवा के सदा लोग जो कर्तव्य बात बोल रहे हैं जो सदा लोग अर्थात केवल साधु ही उनको देख सकते हैं, जो भक्त ने उनके द्वारा जो आदर्शनीय है नमो नमस्तु के अवसर ही प्रयोग निरंतर साम्य अति सह राजसा को कुलोगी ना जो कुलोगियों के लिए तो आदर्शनीय है, कलवा के सदा लोग का कलोदार मिला तो कल कल तिलकारी करते नंद बाबा के आंगन में घूम रहे कमला दया जिन्होंने हाथ में कमल सही भाग कर तौर लेना था बगल के एक लोग हंसी को दबा रहे थे, कमलता जो का ब्रह्मा और इस अर्थात शंकर के द्वारा जो नमनीय प्रणाम हो रहे कमलता कौन है वो बोले आधीर बालक है, कोई बड़ा लोग नहीं केवल एक गोप बालक है, लेकिन उस गोप बालक को भी कौन ने स्तुति कर रहा है, नौ मिनट अत्या प्रभव से तड़ी नंबर आए इत्यादि में इन सब भागवत के जो सुंदर सुंदर जो भाव आदि क्योंकि उस सबको रूप गोस्वामी पाद जी ने अपने जीवन के माध्यम से हम जगत वासियों के लिए हम सदानंद कुछ लोगों को प्रदान किए, उनका जितना अवदान है उसको जितना भी कहा जाए केवल एक बिंदु मात्र तो अनंत सिंह है उस
सिंधु को कौन अंत पा सकता है, अगर जन्म जन्मों की चाहता है तो कभी अंत नहीं होता, क्योंकि गायक पुनान दसानन आदिदेव आदिदेव अनंत के हजार खनाओं से जिनकी महिमा कौन भी नहीं कर पाते, तो हम लोग स्वामी की महिमा को क्या नहीं कर सकते। इसलिए यहीं पर अपने वचन को विराम देते हुए वन संकल्प जरूर देते हैं गुरु वर्ग हमारे प्रति कृपा करे कि कभी किसी चंद में उनका उस सेवा का थोड़ा गंध हमें भी स्पर्श करे, वो जितना है उतना तो ना दे लेकिन थोड़ा तो दे, अपना मूल धन बचा करके कुछ उसमें से थोड़ा सा हमें भी प्रदान करे, ऐसे करते हुए श्याम सुंदर ब्रह्मचारी जी के सुंदर वक्तव्य को हम लोगों ने सुना। श्री श्याम सुंदर के लीला प्रेमणा प्रियाधिक्यम माधुर्य वेणु रूपयो हो के साधारण अब गोविंद से चतुष्टय। श्री गोविंद की लीला माधुरी, उनकी रूप माधुरी, उनकी वेणु माधुरी, उनके परिकर की अपूर्व मधुरमा, उनका उन्होंने दिग्दर्शन कराया। काव्य का जो प्रौढ़त्व प्राप्त होता है उसे रूप गोस्वामी के पंक्तियों को मिश्रित करके उन्होंने सामने प्रस्तुत किया। बहुत सुंदर उनका वक्तव्य, श्री रूप गोस्वामी जी के काव्य रस विषय भक्ति सभी क्षेत्रों के ऊपर उन्होंने प्रकाश डाला। हमारे बीच में हमारे इस वैष्णव सभा के का जो आयोजन हो रहा है श्री रूप गोस्वामी जी के तिथि समारोह के अवसर पर, इस सभा को सभापति के रूप में सभापति के रूप में आमंत्रित करने के लिए यहाँ पर आदरणीय श्री शिवश्री गोस्वामी जी यहाँ पर पधारे हुए हैं। हम उनका हार्दिक स्वागत करते हैं, उनका अभिनंदन कर रहे हैं, वे इस सभा को आमंत्रित कर रहे हैं। श्री श्री महर्षि का मुझे आदेश मिला है, इस विषय में मुझे भी आदेश प्राप्त है, तो मुझे आगे का पालन कर रहा हूं। आप लोग निर्देश संचार करेंगे। श्री राधारमण लाल के
सेवाएं गोस्वामियों में प्रमुख होकर के विराजमान हैं श्री राघवन लाल श्री गोविंद गोपीनाथ मदन मोहन तीनों के सम्मिलित स्वरूप होकर के विराजमान रहे विराजमान हैं श्री गोपाल भट्ट गोस्वामी पाद सभी ईश्वर गोस्वामियों के परम कृपा प्राप्त पांचों गोस्वामियों के परम कृपा प्राप्त होकर के रहे और वे शख संदर्भ जैसे हरिभक्त विलास जैसे दिव्य दिव्य ग्रंथों के प्रणयन करता रहे उनकी एक महती विशिष्ट विशिष्ट जो परंपरा रही उस परंपरा में श्री श्रीमती गोस्वामी जी महाराज यहाँ पर विराजमान हैं उनका हम स्वागत कर रहे हैं हमारा सौभाग्य है इस अवसर पर श्री मधुपीठाधीश्वर आदरणीय परम पूज्य संत संत प्रवर श्री राजेंद्र राज महाराज हमारे बीच में पधारे हुए हैं हम उनका भी स्वागत कर रहे हैं मैं हम लोग उनके बच्चों को श्रवण करेंगे मैं प्रार्थना करूंगा श्री श्रीवास गोस्वामी जी से कि वे अपने वक्तव्य से हम लोग को स्मृत करें आप श्रीवास जी गोस्वामी वक्तव्य के द्वारा अपने भक्ति मार्ग में उनका जो योगदान है सारस्वत चित्र में उनका जो योगदान है उसके लिए सुप्रसिद्ध रहे श्री श्रीवास जी गोस्वामी वासुदेव महाराज हरे परमात्मने प्रणतक क्लेश नाशाय गोविंदाय नमः आनंद दीनाभय विग्रहाय हेमाभ दिव्य छवि सुंदराय तस्मै महाप्रेम रसप्रदाय श्री चैतन्य चंद्राय नमो शिवप्रसनातन भक्त रघुनाथ श्री जीव गोपाल भक्त राश रघुनाथ शैन शैन परिचरण वंदन जहां वही थे मेघ मनाश राधे राधे आज्ञा पालन मात्र की सामर्थ्य है